अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा ऑटो टेक्नीशियन। आज जो हमारे पास गाड़ी है फोर्ड एक्सपीडिशन 2015 मॉडल है। गाड़ी में जो कस्टमर कंप्लेन है, गाड़ी जो है ना मिसिंग करती है। तो मिसिंग का पता नहीं चल रहा है ये किस चीज़ की मिसिंग है। बंदे ने जो है ना इसकी प्लग जो है चेंज कर दिए और उसके इंजेक्टर जो है ना वो साफ़ करके टेस्ट कराए हैं, लेकिन इंजेक्टर भी कहता है ठीक है। कोई इंजेक्टर में लीकेज वगैरह या कोई ऐसा जो है ना इंजेक्टर हो जो बंद हो, कुछ भी नहीं है, सब ठीक है। प्लग उसने सारे चेंज कर दिए, कोयलें उसने नहीं चेंज की। तो अभी वो गाड़ी लेके आया हमारे पास। गाड़ी में जो है ना कोड आ रहा है सिर्फ ऑक्सीजन सेंसर का। तो पता नहीं चल रहा कि मिसफायर किस चीज़ का है। तो इसको मैं लाइव डेटे में आपको जो है ना इसका पहले हम जाते हैं मिसफायर चेक करते हैं। लाइव डेटे में ऑक्सीजन सेंसर की वजह से मिसफायर नहीं करती गाड़ी। तो इसका जो है ना लाइव डेटा ये है, इसमें इसका पता नहीं चल रहा जो है ना लाइव डेटे में मिसफायर का। इसका जाके पता लगेगा स्पेशल फंक्शन में। तो इसमें स्पेशल फंक्शन में हमने जाके उधर चले जाना है मिसफायर टेस्ट में। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट कंडीशन पे ये ओके कर दिए। तो हम आ गए हैं इसके जी लाइव डाटे में, स्पेशल फंक्शन में आ गए। इसका सही पता यहीं पे चलेगा इसके मिसफायर का। ये यहाँ पे जो 00 जो सिलेंडर है, ये सामने 1 है, 4 है, 2 है, 5 है, 3 है और 6 है। तो यहाँ पे इसका ये जो है ना रेंज होनी चाहिए। अगर सही होएगा तो 0 पे रहेगा, मतलब कि मिसफायर नहीं है। 1 नंबर में नहीं है, 4 नंबर में भी मिसफायर नहीं है। उससे नीचे आ गया जी 2 नंबर जो है ना मिसफायर कर रहा है। उसके बाद आ गया 5 नंबर, उसमें भी मिसफायर है और 3 नंबर में भी मिसफायर है। उसके बाद 6 नंबर में मिसफायर नहीं है। तो ये 6 सिलेंडर गाड़ी है, 3 सिलेंडर इसके मिसफायर कर रहे हैं। हल्का फुल्का मिसफायर है, किसी टाइम ज़्यादा भी करते हैं, लेकिन हल्का हल्का जो है हर टाइम मिसफायर रहता है। गाड़ी इस टाइम भी मिसिंग कर रही है। तो हमने जो है ना इस तरीके से इसको लाइव डाटा पे चेक कर लिया। तो इसकी कोयले भी चेक कर लेते हैं। कोयले ठीक होने के बाद अगर फिर भी ये मसला कर रही है तो फिर हमें जो है ना इसका देखना पड़ेगा इंजेक्टर की सील वगैरह, या वो हवा तो नहीं ले रही, लेकिन वो भी बंदे ने इंजेक्टर साफ़ करा के फिटिंग कराई है। सबसे पहले तो कोयलों के ऊपर ही डाउट है, कोयलें चेंज करेंगे हम इसकी। ये 3 कोयलें, 2 नंबर, 5 नंबर और 3 नंबर। उसके बाद भी अगर मसला हल नहीं होता तो फिर हमने जो है ना इसका इंजन का जो है ना इसका प्रेशर चेक करना है, हेड का प्रेशर चेक करना है। तो सबसे पहले जो है ना हमने कोयलें चेक करनी है। अच्छा जी, हम इसके इंजन वाली साइड पे आ गए हैं। अभी आपको बताते हैं जी, इसका ये जो है ना बैंक 1 है और वो जो है बैंक 2 है। जहाँ पे ऑयल का ढक्कन लगा हुआ है वो बैंक 2 है और ये बैंक 1 है। इसका फायरिंग आर्डर ऐसा होता है, यहाँ से ये सिलेंडर 1 है, ये 2 है, ये 3 है। इसी तरह लाइन के साथ ही जो है ना इसी तरह दूसरी साइड पे भी ये 4, 5 और 6 सीधा सीधा इसका जो है फायरिंग आर्डर है। हमारा जो आ रहा है मसला 2 और 3, एक का नहीं आ रहा। फिर इधर से सेंटर वाला जो 5 नंबर सिलेंडर बनता है बैंक 2 का, चेक करते हैं अभी इसको। अच्छा, तो इसकी कोयले वगैरह भी हमने चेंज करके देख लिए हैं, सेम इशू ही आ रहा है इसका। तो इंजन का प्रेशर भी जो है ना गेज से चेक किए, वो भी ओके है तकरीबन। लेकिन मैकेनिक जो चेक की है वो यही बोल रहा है कि इसके इंजन के अंदर जो है ना फॉल्ट है। इंजन के जो हेड के जो वाल होते हैं वो वाल बोलता है कि इसके ख़राब है। यानी कि अभी ये इसमें जो मसला है इलेक्ट्रिकल नहीं आ रहा, मैकेनिकल है। बाकी अभी कस्टमर से बात करेंगे। अगर कस्टमर ने इसका इंजन खुलाना है तो फिर आपको चेक करा देंगे, अगर इंजन में भी जो फॉल्ट आया सामने। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।